मेरे प्यारे दर्शक, आज कल जो मौसम चेंज हो रहा है इसमें खांसी की भी समस्या बहुत देखने को मिल रहा है और मैं इसका ट्रीटमेंट खूब अच्छी तरह से और आसानी से कर रहा हूँ। इसमें पछुआ हवा चलने से जो ठंड लगती है लोगों को, इसके कारण खांसी उत्पन्न हो रही है और इसमें मुख्य दवाई हेम्योपैथिक में आपको हीपर सल्फर काम आएगी और बहुत उपयोगी है। 5-5 बूंद 3 बार दिन भर में 3-4 दिन तक लेने से खांसी स्वतः समाप्त हो जाती, ठीक हो जाती है। और अगर गले में सुरसुरी हो तो इसके साथ में आप र्यूमेक्स, गले में सुरसुरी होने पर र्यूमेक्स जरूर लें, साथ में बहुत फ़ायदा करता है। दोनों मिलाकर भी ले सकते हैं एक साथ में। ये 10 ml के शीशी में दोनों बराबर बराबर मात्रा में मिला करके आप दोनों दवाई एक साथ ले सकते हैं और इससे बहुत फ़ायदा हुआ है। हम लोगों को देख रहा हूँ, दे रहा हूँ, जो भी पेशेंट आता है नहीं उसका रिजल्ट बहुत अच्छी है। मैं आप लोगों से नम्र निवेदन यही करूँगा कि आजकल अंग्रेजी दवाई महंगी और साइड इफ़ेक्ट होती है, इसलिए आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा हेम्योपैथ पर ध्यान दें और अपनी फिजूल खर्ची से बचें और शरीर का नुकसान से भी बचें। थैंक यू।